गुज़िश्ता 2 दिनों से जारी शहर हैदराबाद में बारिश के नतीजे में शहर के 2 बड़े ज़खायर आब हिमायत सागर और उस्मान सागर के दरवाजे जुम्मे को उठाते हुए मूसा नदी के किनारे वाक़ इलाकों के लिए सैलाब का इंतबाह जारी किया गया है। आज जुम्मे को दोपहर 1 बजे उस्मान सागर अपने मुकम्मल ज़ख़ीरा सतह 1799.50 फीट से सिर्फ कुछ ही फासले पर मौजूद था। इसके मुताबिक रिजर्वर के 10 दरवाजे 6 फीट तक खोल दिए गए हैं, जिससे 5500 क्यूसिक के इनफ्लो के मुकाबले में 6370 क्यूसिक पानी खारिज हो रहा है। इसी तरह हिमायत सागर की सतह 1763 फीट है, जो कि इसकी मुकम्मल सतह 1763.50 फीट से थोड़ा ही नीचे है। 4 दरवाजे 3 फीट तक खोले गए हैं, जो 2500 क्यूसिक के इनफ्लो के मुकाबले 4079 क्यूसिक पानी खारिज कर रहे हैं। डैम की हिफाजत और जखीरा बरकरार रखने के लिए रिजर्वर से पानी छोड़ा जा रहा है। अतापुर, राजेंद्र नगर, कारवान, बहादुरपुरा, चादरघाट, अफजलगंज, मूसा राम बाग, मलकपेट, अंबरपेट और मूसा नदी से मुत्तसिल दीगर मोहल्लों के रिहायशियों को हिदायत दी गई है कि वो किसी भी नाखुशगवार वाक़े से बचने के लिए हुक्काम की जानिब से जारी करदा इंतबात पर नजर रखें। पेश है इस खुसूस में उस्मान सागर और हिमायत सागर के दरवाजे खोले जाने के कुछ झलकियाँ। ब्यूरो रिपोर्ट, siasat.com।